हेलो एवरीवन, वेरी वेलकम टू द क्वेश्चन एंड आंसर सेशन। इन दिस सेशन वी आर गोइंग टू डिस्कस द क्वेश्चन एंड आंसर्स ऑफ क्लास 9th सिविक्स चैप्टर 2, दैट इज कॉन्स्टिट्यूशनल डिजाइन। वी हैव ऑलरेडी स्टडीड दिस चैप्टर वेरी केयरफुली, सो दिस इज नाउ द टर्न ऑफ क्वेश्चन एंड आंसर्स। Okay, so what the first question is, which of these was the most salient underlying conflict of making a democratic constitution in South Africa? Means इनमें से जो भी options नीचे दे रखे हैं इनमें से कौन सा ऐसा एक salient feature था जो South Africa में constitution बनने की वजह बना, ऐसी क्या लड़ाई थी लोगों के बीच में, क्या conflict था? Okay, so we will have a look on all the options and find which option is correct. So first option is the conflict was between South Africa and its neighbor. So conflict किसके बीच में था? South Africa और उसके neighbors के बीच में था? नहीं, जो neighboring countries थे South Africa के भी, उनके बीच में तो नहीं था लड़ाई, जिसकी वजह से बाद में फिर एक इतना अच्छा constitution बना। What is the second option? So this option is incorrect. First option is incorrect. What is the second option? Between men and women means South Africa के जो लोग थे, जो आदमी और औरत थे, उनके बीच में लड़ाई थी, जिसकी वजह से constitution बना उनका बाद में, लड़ाई शांत हो जाने के बाद में। ये भी option incorrect है। आदमी और औरत, औरतों के बीच में South Africa के लड़ाई नहीं थी। Okay. The third option is between the white majority and the black majority, minority, between the white majority and the black minority. ये option आपको लग सकता है करेक्ट है, बट इट इज इनकरेक्ट बिकॉज whites जो थे वहां पर, as we have already discussed in our chapter, whites जो थे वहां पर वो minority में थे and the blacks were in majority because blacks were the native people of South Africa. Means South Africa के real में जो रहने वाले लोग थे वो black मेजोरिटी थे, माइनॉरिटी नहीं। सो ये ऑप्शन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है बट इनकरेक्ट है। ओके, द फोर्थ ऑप्शन, बिटवीन द कलर्ड माइनॉरिटी एंड द ब्लैक मेजोरिटी, सो दिस ऑप्शन इज करेक्ट। कलर्ड माइनॉरिटी मींस जो बाहर से, यूरोप से आए सेटल्ड हुए लोग थे, ओके, और वो कुछ ब्राउन स्किन भी थे थोड़े से, और मोस्टली देवर वाइट्स, ओके, बट देवर द माइनॉरिटी एंड द ब्लैक पीपल हु वर the majority. Okay, so this option is correct. Option D is correct. Which option is correct? Answer is option D. Okay, option D is correct. So move on, we will now move on to the second question. ये सारे क्वेश्चन जो हम लोग डिस्कस कर रही है एनसीईआरटी के हैं, ओके, एंड दे आर मोस्टली द मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ओवर देयर। ओके, सो the second question is which of these is a provision of a democratic constitution does not have. Okay, means inme se jo bhi options niche de rakhe hain inme se koi bhi democratic constitution hota hai, means jahan pe log apni sarkar chunte hain, koi bhi aisa desh jiska constitution hai jahan pe log apni sarkar chun rahe hain, us constitution mein inme se kaun si cheez nahi hoti hai. Okay, the first option is powers of the head of the state. Bilkul ye cheez hoti hai, means jo bhi head of the state hai, whether it is prime minister, whether it is president, to uske haath mein kuch certain powers hoti hai to take the decisions. Okay, ye option to fir incorrect hai because democratic constitution mein ye cheez mentioned hoti hai. Okay, name of the head of the state, ये जो ऑप्शन है दैट इज द करेक्ट ऑप्शन. ओके, ऑप्शन बी इज करेक्ट. ओके, सो व्हाट द आंसर इज, ऑप्शन बी. ओके, मींस किसी भी डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन में, मींस किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में, उस देश का कोई भी हेड का कोई पर्टिकुलर नाम नहीं होता है बिकॉज वहां तो एक हेड चुना जाता है वोटिंग के थ्रू. ओके, हर 5 साल में, 6 साल में, 4 साल में अलग अलग देश में अलग अलग टर्म्स होते हैं प्राइम मिनिस्टर्स के या प्रेसिडेंट के. जो भी हेड ऑफ स्टेट होता है वो चुना जाता है, तो कोई कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से किसी का भी नाम कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं होता है.
कि ये हेड ऑफ द स्टेट होगा, ओके, प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट या जो भी वहां पे किसी भी देश में जो भी उनकी सबसे हेड पोस्ट होती होगी, ओके. सो दिस ऑप्शन इज करेक्ट. बाकी दो ऑप्शंस भी डिस्कस कर लेते हैं. सी ऑप्शन इज पावर्स ऑफ द लेजिस्लेचर, ओके, मींस रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाने की पावर किसके हाथ में होनी चाहिए और किस तरीके से बनाए जाने चाहिए, ये भी कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन होती है, ओके. नेम ऑफ द कंट्री, ये तो क्लियरली हर कॉन्स्टिट्यूशन में, हर देश के कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन होता है, ओके. आई थिंक फ्रंट पेज पे या ऊपर कवर पे ही मेंशन होता होगा, लाइक इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हैविंग द रिपब्लिक ऑफ इंडिया रिटन ओवर इट, ओके. सो द ऑप्शन बी इज करेक्ट ऑफ सेकेंड क्वेश्चन, ओके. आई थिंक आपको समझ में आ गए होंगे ये दो क्वेश्चन अच्छे से. नाउ विल मूव ऑन टू द थर्ड क्वेश्चन. What does the third question says? Here are some of the guiding values of constitution and their meaning. Retype them by matching them correctly. Okay. Means ये कुछ Indian constitution की कुछ values दे रखी हैं. Okay. जो हमने बहुत अच्छे से India के जो last topic हमने study करा था constitution design के session में, that was the session of preamble. ओके, हमने प्रीएम्बल के बारे में डिस्कस किया था और प्रीएम्बल में इंडिया के जो मेन वैल्यूज हैं कॉन्स्टिट्यूशन के वो हमने डिस्कस किए थे, ठीक है. तो उन वैल्यूज के बारे में ये चीजें हैं और उनके सामने एक सेंटेंस लिखा है, तो हमें मैच करना है कौन सी जो वैल्यू है वो किस चीज से मैच कर रही है, ओके. सो फर्स्ट वैल्यू इज सोवेरिज्म. इंडिया इज अ सोवेरिज्म कंट्री, सो गवर्नमेंट विल नॉट फेवर एनी रिलीजन, ये चीज सपोर्ट नहीं कर रही है. सेकंड ऑप्शन इज पीपल हैव द सुप्रीम राइट टू मेक द डिसीजंस, ओके, दिस इज सपोर्टिंग द सोवेरेनिटी. मींस हमने डिस्कस किया था सोवेरेनिटी का मतलब क्या होता है, मींस इंडिया के जो लोग होंगे, चाहे वो इंडिया का प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे प्रेसिडेंट हो, चाहे इंडिया के लोग हो, कोई भी हो, जो भी इंडिया के लिए डिसीजन लिया जाएगा वो इंडिया के लोगों के द्वारा ही लिया जाएगा, ओके. इंटरनली वो सारे डिसीजंस लिए जाएंगे, ओके. कोई भी एक्सटर्नल पावर नहीं होगी जो इंडिया के डिसीजंस को इन्फ्लुएंस करे, ओके. सो दिस इज व्हाट इंडियन सोवेरेनिटी मींस, ओके. व्हाट डज द रिपब्लिक मीन, ओके. रिपब्लिक इट इज द अनदर वैल्यू, इट मींस द हेड ऑफ द स्टेट विल बी इलेक्टेड, ओके. मींस इंडिया में कोई भी हो, चाहे प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे प्रेसिडेंट हो, he will be directly or indirectly the elected person, okay. Like we elect the prime minister directly in the general elections, but we do not cast vote for the president, but somehow president is elected because he is elected by the elected members, elected by the people. Means log jin logon ko chunte hain, jinko MLA और MP बनाते हैं अपने वोटिंग के थ्रू, विधायक और सांसद बनाते हैं, तो विधायक और सांसद एक मिलके एक प्रेसिडेंट बनाते हैं, तो somehow every person in India is elected, okay? So head of the state is elected. This is what Indian Republic means, okay? Third value of Indian Constitution is fraternity, means भाईचारे की भावना, means जितने भी इंडियंस होंगे आपस में भाईचारा बना के रखेंगे, ओके. एक दूसरे के साथ में मिलके रहेंगे, ओके. द फोर्थ वैल्यू इज सेकुलर, इट इज मींस कि गवर्नमेंट का कोई भी पर्टिकुलर रिलीजन नहीं होगा. गवर्नमेंट विल नॉट फेवर एनी रिलीजन, मींस भारत में जो भी सरकार होगी, है ना, वो ये नहीं बोलेगी कि आप इस रिलीजन को माने, इस रिलीजन को. एवरी रिलीजन इन इंडिया विल बी वैल्यूड और आप एवरी सिटीजन इज फ्री कि वो कोई भी रिलीजन को एवरी फॉलो कर सकता है, ओके. सो दिस इज व्हाट द वैल्यूज ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन सेज, ओके. आई थिंक आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा. नाउ वी विल मूव ऑन टू द फोर्थ एंड लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर. Question says, read the following statement about the constitution. Give reasons why each of these is true or not true. Okay. Means हमें पता करना है कि इनमें से कोई भी सेंटेंस जो चार सेंटेंस नीचे दे रखे हैं वो ट्रू है तो क्यों है, अगर वो फॉल्स है तो क्यों है. Okay. So the first option is the authority of
the authority of rules of the constitution is same as that any other law. Okay, means जो constitution की जो law, constitution की जो value है और constitution में mentioned बहुत सारे जो नियम कानून है उनकी दोनों की value क्या same है? नहीं. क्यों? क्योंकि नियम कानून बदले जा सकते हैं लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बदला जा सकता है. ओके, कॉन्स्टिट्यूशन में अगर एक ये चीज मेंशनड है कि इंडिया विल बी अ सेक्युलर कंट्री तो आप इसको बदल नहीं सकते हैं. ओके, अगर कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशनड है कि इंडिया इज हैविंग द फ्रेटर्निटी, इंडिया इज हैविंग इक्वलिटी, तो आप इस चीज को बदल नहीं सकते हैं. ओके, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में अगर कोई ऐसा रूल मेंशनड है कि अगर आप सड़क पे जा रहे हैं और आप हेलमेट नहीं लगाएंगे, ओके, तो आपको 10,000 रुपए का चालान कर देना पड़ेगा, है ना. इस रूल को आप चेंज कर सकते हैं लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन को आप चेंज नहीं कर सकते हैं. ओके, सो दिस सेंटेंस इज नॉट ट्रू और हमने ये डिस्कस किया व्हाई इट इज नॉट ट्रू. ओके, सो नाउ वी विल डिस्कस द सेकेंड ऑप्शन, ऑप्शन बी. कॉन्स्टिट्यूशन लेज डाउन हाउ डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट विल बी फॉर्म्ड. ओके, मीन्स कॉन्स्टिट्यूशन ये चीज बताता है कि गवर्नमेंट के जो भी फंक्शंस होंगे, है ना, वो किस तरीके से होंगे. मीन्स जो भी गवर्नमेंट के लिए काम करेंगे लाइक कैबिनेट मिनिस्टर्स, ओके, कैबिनेट कमेटीज, ओके, ऑल दीज थिंग्स जो भी ये होती हैं, मीन्स, है ना, तो मीन्स जैसे फॉर एग्जाम्पल कि एजुकेशन मिनिस्टर कौन होगा, फॉरेन मिनिस्टर कौन होगा, ओके, फॉरेन मिनिस्ट्री किस तरीके से वर्क करेगी, है ना, तो ये सारी चीजें कहां पे मेंशनड है, दैट इज मेंशनड इन द कॉन्स्टिट्यूशन. ओके, सो दिस सेंटेंस इज ट्रू. ओके, वी विल नाउ मूव ऑन टू द थर्ड ऑप्शन, राइट्स ऑफ द सिटीजंस एंड द लिमिट्स ऑन द पावर ऑफ द गवर्नमेंट आर लेड डाउन इन द कॉन्स्टिट्यूशन. ओके, ये चीज हम इस चैप्टर में बहुत अच्छे से बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं और ये किसी भी डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन का सबसे अच्छा फीचर होता है कि सिटीजंस के जो अधिकार हैं और गवर्नमेंट, गवर्नमेंट को हम चुनते हैं और प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट को एक इमेंस पावर देते हैं ताकि वो हम लोगों के फेवर के लिए डिसीजन ले सकें, हम लोगों के अच्छे के लिए डिसीजन ले सकें, बट वो अपने मतलब के हिसाब से कोई भी डिसीजन ना लें, तो उनकी पावर्स लिमिटेड होती हैं और उनके ऊपर कोई ना कोई नजर रखने वाला होता है हमेशा. ओके, और सिटीजंस के राइट्स मींस सिटीजंस के अधिकार क्या है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में क्लियरली मेंशनड होता है. सो दिस सेंटेंस इज ट्रू. ओके, नाउ वी विल मूव ऑन टू द फोर्थ ऑप्शन. अ कॉन्स्टिट्यूशन इज ऑल अबाउट इंस्टीट्यूशंस not the values. okay, very interesting option. constitution jo hota hai wo sirf institutions ke upar work karta hai, like there is a constitutional institute like supreme court. okay, like there is a prime minister's office, like we call it as pmo. so ye sab constitutional institutions hain, hai na. to constitution jo hai wo sirf apne institutions ke hisab se work karta hai, values ke hisab se nahi. ye sentence bilkul गलत है. ओके, इट इज नॉट ट्रू. कॉन्स्टिट्यूशन इज मोर अबाउट वैल्यूज देन इट्स इंस्टीट्यूशंस, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन की वैल्यूज चेंज नहीं हो सकती हैं, इंस्टीट्यूशंस तो चेंज हो भी सकते हैं. ओके, ठीक है, बट कॉन्स्टिट्यूशन की जो वैल्यूज हैं एंड व्हाट आर द वैल्यूज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, अभी हमने थर्ड क्वेश्चन में डिस्कस किया था, सोवरेनिटी, रिपब्लिक, फ्रेटर्निटी, सेक्युलरिज्म ऑफ द कंट्री. These can't be changed. These are the values of the Constitution of India. Okay, but institutions can be changed. Okay, so these were all. I think आपको ये चारों questions अच्छे से समझ में आ गए होंगे. Okay, so these were all the questions from NCERT of this chapter. Okay, so we are going to end this session now. Thank you so much, everyone.